तो ब्रो सेल्फ ले रहा है बट नो क्रैंक की आवाज़ आ रही है, ना सेल्फ स्टार्ट की आवाज़ आ रही है। प्रॉब्लम क्या है यहाँ पर? प्रॉब्लम है तो पता कैसे रहेंगे भाई? इंजन का साइन देखेंगे पहले तो इसमें, ये रहा इंजन का साइन एंड न्यूट्रल का ये वाला साइन है। तो इसके क्लब बॉक्स पे यहाँ पर है ये वाला, इसको हटाएंगे और इसको बोलते क्या है पता है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। नहीं पता? तो भाई इसको बोलते हैं, भाई ने वायर लगा दिया भाई पूरी तरीके से, इसे बाईपास करा जा रहा है। ये EFI है, EF रिले है, ठीक है। अब इसको बहुत बढ़िया भाई हो गए बाईपास।